सो हे गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। एक और दिन, एक और नई शुरुआत। तो मस्त यहाँ पे छत पे बैठ के मस्त हमारा वीडियो ज़्यादा स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे मस्त विटामिन डी ले रहे हैं, पूरी तरीके से लेना भी चाहिए गाइज विटामिन डी सभी को। ये काफ़ी शरीर के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो मस्त सारा कुछ खोल खाल दिए हैं हम मस्त हम वीडियो एडिटिंग कर रहे थे। यहाँ पे थोड़ी बहुत नाइट में किए थे, थोड़ी बहुत अभी करना है गाइज। जिस फ़ोन से हम वीडियो बनाते हैं उसी फ़ोन से एडिट करना होता है, तो जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हिट हो जाता है मेरे फ़ोन। तो थोड़ा थोड़ा करके एडिट कर रहे हैं। तो अभी थोड़ा बहुत बचा हुआ है, तो मस्त एडिट करते हैं। इसके बाद 1 बजे तो हमारा टाइमिंग है, 1:30 बजे अपलोडिंग का। तो मस्त अपलोडिंग पे भी लगाएंगे हम। काफ़ी ज़्यादा फास्ट अपलोड हो रहा है। फटाफट से पहले वीडियोज़ को एडिट करते हैं, इसके बाद जस्ट मिलते हैं आपसे। गाइस यार, हम अपने शॉप पे भी बैठे हुए हैं फ़िलहाल। मौसम काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। और छत पे जब बैठे हुए थे तो काफ़ी ज़्यादा धूप लग रहा था, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ प्रॉब्लम होता है हमारे बगल में। और छत पे जब बैठे हुए थे तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा गर्मी लग रहा था जब धूप में बैठे हुए थे। और नीचे आए तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा। अभी का मौसम बस ऐसे ही चल रहा है। धूप में जाते हैं तो तगड़ा धूप ही लगता है, और ठंडा में आते हैं तो बस तगड़ा ठंडा ही लगता है। तो फटाफट से अब जाएंगे नहाने के लिए, क्योंकि आज नहाए नहीं है सुबह से हम। और हमारा क्लास चल रहा था, मस्त क्लास व्लास सारे कुछ किए। हमारे साथ पूरा वीडियोज़ में बने हुए गाइस, हम आपको दिखाते हैं आगे कुछ। A few moments later. तो गाइस यार, मस्त आप देख सकते हैं, मस्त काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े हो गए थे बियर्ड्स, हेयर वेयर मस्त कटवा लिए हैं गाइस, कटिंग करवा लिए हैं। तो गाइस यार, अब कैसे लग रहे हैं पहले के कंपैरिजन में, तो प्लीज़ हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मस्त खाना पीना खा के हो चुके हैं रेडी। और अब 2:30 बज चुका है गाइस। और इस वक्त हम मस्त नहा धो के हो चुके हैं रेडी। तो आज तो फ्राइडे है, तो मस्त मंडी है। तो उधर तो जाएंगे गाइस, क्योंकि जाने के बाद वहाँ पे वीडियोस तो बना नहीं पाते, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे नॉइज़ प्रॉब्लम होता है। हल्ला गुल्ला वैसे मंडी में तो होता ही है, आप लोगों को तो पता ही होगा। जिन लोगों के घर के आसपास अगर मंडी हो तो मार्केट्स हो, तो काफ़ी ज़्यादा अभी भी यहाँ पे ना काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा बाहर की। बट क्या करें गाइस, हम इसी तरीके से हमें मैनेज करना पड़ता है। तो मस्त अब यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा लग रहा है गाइस यहाँ पर इस वक्त। और ये चीज़ हम हैंड ग्रिपर मंगवाए थे मस्त। तो ये काफ़ी बेस्ट है गाइस हाथ के लिए। मस्त हाथ कलाई वलाई पूरा तगड़ा मजबूत हो जाता है, मतलब टाइट हो जाता है। और काफ़ी अच्छा मसल उसल भी इससे बन जाता है गाइस। तो हम अभी फ़िलहाल इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि विंटर का टाइम तो चल रहा है, जिसकी वजह से। तो मस्त गाइस, अभी खाना खाएं जस्ट, तो तुरंत दाल चावल खाए थे, इसकी वजह से अभी काफ़ी ज़्यादा ठंडा लग रहा है। अब चलेंगे फटाक से वहीं छत पे। तो फटाफट से जाते छत पे, मिलते हैं आपसे सीधे धूप में। तो गाइस यार, मस्त ऑडियो क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लग रहा होगा गाइस, क्योंकि अभी हमने जस्ट अभी बोया का माइक का यूज़ किया हुआ है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है गाइस। बोया का माइक महंगा होता है इसका थोड़ा, तो काफ़ी महंगे के हिसाब से, मतलब जिस रेंज में मैंने लिया है उसके हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बेटर है। इस तरीके से साउंड क्वालिटी है बोया की। तो मस्त चलते फटाक से छत पे अब। यार मस्त छत पे हम आ चुके हैं अभी। फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा तगड़ा धूप लग रहा है गाइस। मतलब अभी ठंडा जो है सिर्फ इवनिंग और मॉर्निंग में ही लगता है, क्योंकि गाइस पूरे दिन तो इस तरह से तगड़े धूप रहते हैं। काफ़ी तगड़ा धूप है हमारे, जैसे देख सकते हैं हमारे पीछे। तो जिस तरीके से अभी सिर्फ नीचे में थे तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा लग रहा था, और ऊपर आए तो काफ़ी ज़्यादा धूप लग रहा है। तो ये अभी सिचुएशन है गाइस यहाँ का। तो अब आज मंडी भी है काफ़ी ख़तरनाक वाला, तो मैं आपको चल के दिखाऊंगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियोज़ में पूरा कंटिन्यू बने रहें।
आ गए छत पे और मंडी वगैरह से आ गए मस्त। ये ले लिए हैं पकौड़े, तो काफ़ी मस्त खाने में लग रहा है। और इवनिंग हो चुका है गाइस, काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो चुका है। चारों बल देख सकते हैं किस तरीके से, तो मस्त इसे खाते हैं। इसके बाद वीडियोज़ को यहीं पे एंड करते हैं। इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय बाय।